जैसे ही शेर दहाड़ता है तो मूवीज में हमें उसकी आवाज ऐसे सुनाते हैं, जबकि रियलिटी में ये शेर की आवाज है ही नहीं, बल्कि ये तो एडिटेड वॉइस है, क्योंकि एक असली मर्द शेर की आवाज रियल लाइफ में ऐसी होती है। वही हॉलीवुड वाले अमेरिकन नेशनल बर्ड ईगल की आवाज को मूवीज में बड़ा चढ़ाकर ऐसे सुनाते हैं, ताकि हमें लगे कि ईगल में बहुत दम है, लेकिन रियलिटी में जब ईगल मुंह खोलता है तो ऐसे सुर बाहर निकलते हैं।